हेलो एवरीवन, उम्मीद है सब लोग खरीद से होंगे। मैं भी खरीद से हूँ। आज मेरे साथ है दोबारा से BJ40 एंड लास्ट टाइम भी आपने BJ40 की वीडियोस को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया था, इसलिए मैं दोबारा से BJ40 को लेके आया। इस दफ़ा रेड कलर में मेरे साथ BJ40 और इसकी मॉडिफिकेशन भी काफ़ी ज़बरदस्त हुई है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है जी BJ40 एंड इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। इसकी मॉडिफिकेशन बहुत अच्छी हुई है, प्लस इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी इंस्टॉल्ड हैं जिसके बारे में मैं अभी आपको बताऊँगा। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस मिल जाएं। मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लें एंड फेसबुक पेज भी फॉलो कर लें। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ओके, तो इस जीप में बहुत ही ताकतवर इंजन इंस्टॉल्ड है। 1KZ इंजन है जी, डीजल इंजन है, 3000 सीसी एंड ज़्यादा चला हुआ भी नहीं है, तकरीबन 40,000 इंजन चला हुआ है। और यहाँ पर आप विंच भी देख सकते हैं इंस्टॉल्ड है, एंटीना भी देख सकते हैं, लाइट्स काफ़ी ज़्यादा इंस्टॉल्ड है जीप के अंदर ताकि आपको रात को ड्राइव करने में प्रॉब्लम ना हो। टायर्स की कंडीशन भी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मैक्सिमस के टायर्स इंस्टॉल्ड हैं, रिम्स भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंडीशन में है। एक दफ़ा पहले भी मैंने आपको एक जीप दिखाई थी सिल्वर कलर की, उसके अंदर भी 1KZ इंजन इंस्टॉल था। उसकी वीडियो भी मैं इस वीडियो के एंड में छोड़ दूंगा, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, बल्कि दोनों जीप्स को कंपेयर कर सकते हैं और मुझे बताना है कि कौन सी जीप आपको अच्छी लगी। बट पर्सनली मुझे ये वाली जीप ज़्यादा पसंद आई क्योंकि इस जीप का कलर है जी रेड, एंड रेड कलर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। प्लस इस जीप के अंदर कुछ आज के दौर की मॉडिफिकेशन भी हुई है। जो लास्ट टाइम मैंने जीप दिखाई थी वो ज़्यादा ओरिजिनल कंडीशन में मॉडिफाई की गई थी, लेकिन इसके अंदर कुछ आज के दौर की चीज़ें भी इंस्टॉल्ड है जिसके बारे में मैं अभी बताता हूँ। और ये है जी इस जीप का स्नॉर्कल, ARB का स्नॉर्कल है जी। स्नॉर्कल आपको हेल्प करता है पानी में जीप गुजारने के लिए ताकि इंजन बंद ना हो। ये काफ़ी अच्छी चीज़ होती है। और अगेन लुक से आप भी इम्प्रेस हुए होंगे इस जीप की, मैं तो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हुआ हूँ। और अब चलते हैं इस जीप के अंदर की तरफ और इंटीरियर वगैरह देखते हैं कि कैसी कंडीशन है। तो डोर को ओपन करते हैं, वी गो। तो नाउ यू कैन सी के जो इंटीरियर है अंदर का वो भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। डोर भी अंदर से बिल्कुल साफ़ सुथरा है यहाँ का। एंड RPM मीटर इंस्टॉल्ड है। मीटर की कंडीशन भी आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। ऑटोमेटिक गेयर ट्रांसमिशन के साथ ये जीप है जी। एंड जो सीट्स हैं उसकी कंडीशन भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। वेजल की सीट्स इंस्टॉल्ड हैं। और अगेन मीटर मुझे बहुत ही साफ़ सुथरा और अच्छा लगा। ऐसे जो मीटर होते हैं ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है पर्सनली। और AC एंड हीटर भी इस जीप के अंदर इंस्टॉल्ड है। LED पैनल भी इंस्टॉल्ड है। कैमरा भी एक इंस्टॉल्ड है, बैक कैमरा, और उसको भी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। सीट्स के ऊपर लेदर एंड फैब्रिक के कॉम्बिनेशन के कवर्स चढ़े हुए हैं एंड बहुत ही अच्छी कंडीशन में है। बैक सीट्स की तरफ चलते हैं तो बैक सीट्स के ऊपर लेदर के कवर्स हैं। एंड अगेन इन जीप्स में स्पेस बहुत ज़्यादा होता है बैक साइड पर, आप चीज़ें भी रख सकते हैं, कुछ एक्स्ट्रा लोग भी बैठ सकते हैं। मुझे तो अंदर से ये जीप बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, बहुत ही अच्छा इंटीरियर है। प्लस इस जीप के अंदर डिफॉगर भी इंस्टॉल्ड है, अगेन ऑटोमेटिक गियर ट्रांसमिशन, AC एंड हीटर भी इंस्टॉल्ड है, बैक कैमरा भी, LED पैनल भी इंस्टॉल्ड है। तो ओवरऑल मुझे ये जीप बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। इसकी लुक भी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छे तरीके के साथ मॉडिफाई की गई है एंड कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी इंस्टॉल्ड हैं आज के दौर की। अगेन शॉर्ट रिकैप दे देता हूँ। 1KZ इंजन के साथ जीप आती है, 3000 सीसी इंजन होता है, डीजल इंजन है, ज़्यादा चला हुआ भी नहीं है, तकरीबन 40,000 ये जीप चली हुई है। ऑटोमेटिक गियर ट्रांसमिशन के साथ है। एंड इफ़ यू आर इंटरेस्टेड इन दिस जीप यू कैन सी द ओनर कॉन्टैक्ट इन द डिस्क्रिप्शन। तो आपको BJ40 कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें, मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लें, फेसबुक पेज भी लाइक कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।